हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आपका फार्मेसी ट्यूटोरियल के यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग बात करेंगे डाबर ब्रोंकोराइड सायरप के बारे में, जो कि खांसी के लिए एक प्रभावी हर्बल उपचार है। ठीक है, ये सूखी खांसी के लक्षणों के सुधार करता है। अब आगे हम लोग देखते हैं जानकारी डाबर ब्रोंकोराइड सायरप के बारे में। तो डाबर ब्रोंकाइट सिरप एक म्यूकोलाइटिक और ब्रोंकोडायलेटर का काम करता है। ठीक है, ब्रोंकाइटिस, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पुल्मोनरी डिसीज और कफ के साथ वाली खांसी के उपयोग में ये सायरप काम में आता है। इसके अंदर कुछ जो इंग्रेडिएंट्स है, जो कि मुख्य सामग्री है, जैसे वसाके के पत्ते, कंटकरी, गोक्षुरू, बड़ी इलायची, मुलेठी, इन सब से मिलकर इस सायरप को डाबर कंपनी ने निर्मित किया है। अब इस सायरप के प्रमुख लाभ के बारे में बात करें तो ये एंटी स्पाज्मोडिक, ठीक है, एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटी एलर्जिक के रूप में कार्य करता है ये सायरप। ठीक है, और इसे इस्तेमाल लेने के निर्देश 1 से 2 चम्मच दिन में 2 बार गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं आप इसे, मगर बिना डॉक्टर की सलाह के आपको इस सायरप को नहीं लेना है। पहले डॉक्टर को दिखाएं और डॉक्टर से प्रिस्क्राइब कराएं, उसी के बाद इस सायरप को लें। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।